सोशल मीडिया पर वायरल हुआ ये वीडियो गली के खूंखार कुत्तों और 35 फीट लंबे किंग कोबरा का है। सांप और नेवले की लड़ाई आपने देखी होगी, लेकिन सांप और नेवले की लड़ाई पहली बार देखोगे, जिसमें खूंखार कुत्तों ने खतरनाक किंग कोबरा की जान ले ली। वीडियो देख घबरा गया लोगों का दिल। आप भी देखें ये वीडियो